सुबह उठे, बाइक स्टार्ट करने गए और कुछ नहीं। क्लिक क्लिक क्लिक, साइलेंस। मॉनसून में ये सबसे कॉमन प्रॉब्लम है और सबसे ज़्यादा इग्नोर भी यही होती है। बैटरी की टर्मिनल्स पर मॉइस्चर आता है, करोशन जमता है और फिर एक बारिश वाली सुबह, ऑफिस लेट, मूड खराब और धक्का लगाने की नौबत। इसलिए बैटरी टर्मिनल्स साफ रखिए। करोशन दिख रहा है तो तुरंत फिक्स करिए। यूज मेक शक्ति बैटरी।